हम लोग बेबी मसाज यूज करके बच्चे के डे टू डे इश्यूज को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। जैसे क्रैंकी बच्चे को चुप कराना, बच्चे को गैसेस से फ्री करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं। अगर बच्चे को चेस्ट कंजेशन है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, और बच्चे का अगर नोज ब्लॉक है तो हम लोग क्या कर सकते हैं। ये सब चीजों के सोल्यूशन आप लोगों को इस पर्टिकुलर वीडियो में देखने मिलेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। Thank you so much, all of you. Thank you so much for watching this particular video. Do subscribe, do share, and let me know if you have used any of this technique or you have been using any of the technique with your child जो आपको एक्चुअली बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहा है। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डालिए, ये मुझे भी हेल्प करेगा मेरा नॉलेज बढ़ाने में, और बहुत सारे ममाज लोगों को हेल्प करेगा जो ये वीडियो फॉलो कर रहे हैं। थैंक यू एंड बाय। अगर बच्चा बहुत ज़्यादा क्रैंकी है, बहुत ज़्यादा रो रहा है, तो आप क्या क्या आइडियाज़ बच्चे के साथ कर सकते हो। बच्चे के पेट को लेके बच्चे को जेंटली शेक करना। शेकिंग मूवमेंट्स इज ऑलवेज वेरी पीसफुल टू चाइल्ड, सो ये चीज़ बहुत अच्छे से काम करता है। द सेकेंड आइडिया दैट वर्क्स ब्रिलियंटली वेल इज हिप्स के नीचे हाथ और बच्चे को स्लाइटली शेक करना। हिप्स के नीचे हाथ और बच्चे को स्लाइटली शेक करना, ये चीज़ों से बच्चे को बहुत ज़्यादा पीसफुल लगता है। बाय द वे, अगर आपका बच्चा सडनली इवनिंग में बहुत क्रैंकी हो जाता है, बहुत रोता है, तो इस पोजीशन में बच्चे को सुलाओ एंड देन यू टैप 1 2 3 4 5 6। इवन इफ यू टैप इट फॉर लाइक 15 to 20 times, you will observe your baby is becoming quiet. This is one of the wonderful technique to quiet a fuzzy or a cranky child. So अभी वन ऑफ द कंसर्न इज रोते हुए बच्चे को चुप कैसे कराया जा सकता है। सो वन ऑफ द वेज जिसे आप बच्चे को ले सकते हो, बच्चा जब बहुत रो रहा है तभी बच्चे को एक साइड में टर्न कराना। बच्चे को स्वेडल करके भी ले सकते हो, बिना स्वेडल किए भी ले सकते हो। सी याद रखना, बच्चा वूम में से सीधा के सीधा सोया हुआ नहीं था, बच्चा टर्न हो रहा था, मूव हो रहा था। एंड 99% अगर आप बच्चे के वूम के अंदर के कोई भी फोटोज देखो गूगल पे, सोनोग्राफी में, चाइल्ड इज यूजुअली स्लीपिंग ऑन वन साइड। तो बच्चा काफी दिनों तक ऐसे होता है। सो बच्चे को ऐसे लेना एंड देन यू जस्ट टैप एंड से आपके शोल्डर रिलैक्स रखना है। ऐसे एकदम करोगे तो आपको बहुत अनकंफर्टेबल हो जाएगा। यू जस्ट टेक द चाइल्ड एंड सो बेसिकली मैंने बच्चे को, आप यही उल्टी तरफ भी कर सकते हो, बच्चे का फेस आपकी तरफ, एंड देन यू कैन डू दिस। यूजुअली 2 से 5 मिनट के बाद बच्चा चुप हो जाता है। नेक्स्ट थिंग, बच्चे को अगर सर्दी हुआ है तो आप क्या कर सकते हो ताकि बच्चे का नेजल पैसेज क्लियर हो जाए। आपको अंगूठा यूज करना, याद रखना आपके नेल्स कट किए हुए होने चाहिए। आप हाथ पे तेल ले सकते हो, माइल्ड तेल जो थोड़ा सा गर्म किया हुआ, इवन एज सिंपल एज कोकोनट ऑयल। अगर कोई तेल नहीं लगाता है फेस पे तो यू कैन यूज मॉइस्चराइजर। को तेल लेना है, आंखों को प्रेस नहीं करना है, आंखों के यहाँ पे जो ऊपर का हिस्सा है नाक के उधर से प्रेस करते वक्त नीचे लेके आना है, प्रेस और नीचे लेके आना है, प्रेस और नीचे लेके आना है। इस एक्सरसाइज से आपको रियलाइज होगा बच्चे का नेजल ट्रैक ओपन होने में बहुत ज़्यादा हेल्प होता है और बच्चे को सर्दी से इमीडिएटली राहत मिलती है। याद रखना आपके नाखून प्रॉपर्ली कटे हुए होने चाहिए। वी स्टार्ट फ्रॉम हियर एंड आउट, 1 and 2, वेरी गुड, 3 and 4, ऑल हो गया 5। आपको जब भी हेडेक होता है तभी हम लोग आईब्रोज को प्रेस करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। एग्जैक्टली सेम गोज नेक्स्ट फॉर चाइल्ड। जस्ट आईब्रो एंड रिलैक्स, आईब्रो एंड रिलैक्स, आईब्रो एंड रिलैक्स, वेरी गुड। सो दिस ओके। अगर बच्चे को फीवर हुआ तो आप क्या कर सकते हो। सो गुनगुना पानी लेना है, उसमें थोड़ा सा नमक डालना है, उसमें कोई रुमाल या हैंकरचीफ डिप करना है। याद रखना बच्चे के लिए कभी भी ठंडा पानी यूज नहीं करते हैं। बच्चे के लिए फीवर मतलब क्या, व्हेन टेम्परेचर इज अबाउ 100 डिग्री फ़ारेनहाइट। जस्ट क्लीन बेबीज बॉडी। मोर ऑसम आइडिया, अगर फीवर की वजह से बच्चा क्रैंकी हो रहा है, सो नहीं पा रहा है, सेम चीज लिया है, गुनगुना पानी, उसमें नमक, फिंगर्स को डिप करो एंड जस्ट रन थ्रू ऑन बेबीज बॉडी। सो जस्ट टैप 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 टैप
दिस विल हेल्प टेम्परेचर टू कम डाउन एंड देन वाइप इट विद द, याद रखना क्लीन टॉवल होना चाहिए, पानी क्लीन होना चाहिए, कभी का गर्म किया हुआ पानी नहीं होना चाहिए, पानी गुनगुना होना चाहिए, बहुत गर्म नहीं होना चाहिए। जस्ट क्लीन योर बेबीज बॉडी। फिर आप बच्चे को कपड़े पहना दो। फिर जब भी आप लोग चेक करोगे तो आपको रियलाइज़ होगा कि बच्चे का टेम्परेचर भी कम हो गया है एंड बेबी इज़ मोर कंफर्टेबल ऑल्सो। ये दवाई का ढक्कन है जो हम लोग बच्चों को दवाई देने के लिए यूज़ करते हैं। इसके एजेस काफ़ी सॉफ्ट रहते हैं बिकॉज हम लोग बच्चों को उसे दवाई देते हैं। ये थोड़े बड़े बच्चों की दवाई के साथ आता है, छोटे बच्चों के लिए यूजुअली हम लोग ड्रॉपर यूज़ करते हैं। देखो अगर बहुत ज़्यादा चेस्ट कंजेशन है तो आप लोग एक चीज़ कर सकते हो, जो आप बच्चे के लिए तेल यूज़ करते हो उस तेल में 1 ड्रॉप नीलगिरी का तेल, दैट्स यूकेलिप्टस ऑयल, वो लेना है आपको। बच्चे के चेस्ट के जो हम लोगों ने स्ट्रोक सीखे हैं, बटरफ्लाई स्ट्रोक एंड बुक ओपनिंग, ये स्ट्रोक आपको चेस्ट पे करना है। फिर ये ढक्कन लेना है एंड जस्ट प्रेस एंड टेक इट अप। सी ये जो रिंग है इमीडिएटली मार्क चलेगा, आई एम नॉट प्रेसिंग इट वेरी हार्ड, जस्ट प्रेस एंड अप, प्रेस एंड अप। दिस इज बेसिकली, अगर आपने कभी एक्यूप्रेशर या एक्यूपंक्चर कोई मसाज लिया हुआ है, सो सक्शन डज लॉट ऑफ वंडर्स टू बॉडी। सो अगर ये हम लोग कर सके बच्चे के साथ चेस्ट पे, बिकॉज न्यूबॉर्न बच्चे के साथ ये बहुत कॉमन कंसर्न होता है कि उनका चेस्ट थोड़ा सा कंजेस्टेड है। याद रखना प्रेशर नहीं है कि बच्चे के बॉडी के ऊपर मार्क हो जाए, इट्स अ वेरी जेंटल सक्शन। This opens the entire area and allow mucus to flow and baby feels very comfortable at the end of whole thing. I repeat, तेल को गर्म किया, उसने 1 ड्रॉप यूकेलिप्टस ऑयल डाला, मसाज करने के बाद you just do this suction across the chest area 10 to 15 times and you will observe the peace that child gets. This is not the replacement for any medication that is prescribed by your doctor. और so कि किसी भी डॉक्टर के मेडिसिन को रिप्लेस नहीं करना है, ये चीज़ है, ये आपके लिए होम रेमेडी है जो आपको घर पे करने से थोड़ा सा डॉक्टर का जो ट्रीटमेंट चालू है उसको भी हेल्प हो सकता है और बच्चे को रिकवरी में भी हेल्प होता है। थैंक यू। एंड बस मसाजिंग। नाउ व्हाट वी नीड टू डू इज आई लव यू मसाज। तो बच्चे को आई लव यू आप कैसे बोलोगे? सो दिस इज फर्स्ट आई ऑन बेबी स्टमक। हाय बच्चा, इट्स आई, इट्स आई, इट्स आई। मैं कैपिटल आई ड्रॉ कर रही हूँ बच्चे की टमी के ऊपर। इट्स आई, इट्स आई, इट्स आई। देन लव के लिए यू विल ड्रॉ हार्ट, सो इट्स हार्ट, इट्स हार्ट। ओ ओके, लॉट ऑफ टाइम यू विल ऑब्जर्व ये मसाज करते वक्त बच्चे थोड़े से अनईजी होते हैं बिकॉज इट हेल्प्स देम टू पास देयर गैसेस। लव, ओ लव बच्चा। एंड देन यू, यू, यू एंड यू। इसके साथ यू हैव टू ओपन बुक ऑन बेबी स्टमक। सो बुक, किताब कैसे खोलोगे? खोल दिया, खोल दिया, खोल दिया। एक बच्चा बहुत कॉलिक फील करता है तो वॉकिंग हाफ सर्कल ऑन द स्टमक कैन एक्चुअली हेल्प। जस्ट चेक, इट्स वॉक, इट्स वॉक, इट्स वॉक एंड इट्स वॉक, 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 वॉक। लुक एट द मार्क दैट आई एम गेटिंग। इट्स अ जेंटल प्रेशर, बट इससे बच्चे के कॉलिक कम होने में बहुत ज़्यादा हेल्प होगा। Thank you so much all of you. Thank you so much for watching this particular video. Do subscribe, do share and let me know if you have used any of this technique or you have been using any of the technique with your child जो आपको actually बहुत ज़्यादा help कर रहा है। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डालिए, ये मुझे भी हेल्प करेगा मेरा नॉलेज बढ़ाने में और बहुत सारे ममाज लोगों को हेल्प करेगा जो ये वीडियो फॉलो कर रहे हैं। थैंक यू एंड बाय।